नमस्कार, CNN 24 समाचार में मैं रवि शुक्ला आप सबका स्वागत करता हूं। चलिए देखते हैं हिंदी समाचार। 2024 के लोकसभा चुनाव के तीसरे चरण से पहले मुख्यमंत्री डॉक्टर हेमंत बिस्व शर्मा ने धुबरी लोकसभा क्षेत्र के मानकाचार में AJP उम्मीदवार जावेद इस्लाम के लिए प्रचार किया। बैठक में हेमंत बिस्व शर्मा ने कहा कि मौजूदा भाजपा नीत सरकार ने धुबरी लोकसभा क्षेत्र में सड़क, शिक्षा, स्वास्थ्य आदि क्षेत्रों में काफी विकास कार्य किए हैं। भाजपा सरकार के कार्यकाल में विधानसभा क्षेत्रों के विकास को देखकर सैकड़ों अल्पसंख्यक भाजपा की ओर आकर्षित हुए हैं। इसके अलावा सत्तारूढ़ सरकार ने जाति, धर्म और जाति से परे महिलाओं के सशक्तिकरण को महत्व दिया है। धुबरी लोकसभा क्षेत्र के गठबंधन उम्मीदवार जावेद इस्लाम ने भी अपनी बात रखी। খরচ নকরাক লাখপতি বাইদেউর আসনি পাব পারে। আজি আমার অসমত রাইজ শান্তিত থাকিব পারে। রাতি দুপরিয়ালৈকে আমি ব্যবসায় করিব পারু, কোনো গন্ডগোল নাই, আসনি লব পারু, কোনো দুর্নীতি নাই, আর আমি সকল মানুষ একেলগে মিলা প্রীতিরে আমি ইজনে সিজনের লগত উচর চাপি আমি থাকিব পারো। সেই কারণে শ্রদ্ধার রাইজ, এই পরিবেশটি যাতে আমি সদায় রাখিব পারো তার কারণে আমি কত ভোট দিব লাগিব, আমি মোদী ডাঙরিয়াক প্রধানমন্ত্রী পাতিব লাগিব, আর ট্রেক্টরের ছবিত ভোট দি আমি জয়ন্ত বসুমতারীক জিকাব লাগিব, লাগিব নে নাই? কোনে কোনে জিকাব হাত ডাঙর, সবে জিকাব জয়ন্ত বসুমতারী, সবে পুরা রেডি? জয়ন্ত বসুমতারী লড়াতে ভাল হয় নে নহয়? সবে একটা হাত চাপড়ি বজাই দিয়ক জয়ন্ত বসুমতারীর কারণে, সকলে একদম জোরে বড়িয়া মোর একেলগে কব ভারত মাতা কে। আর ডর কব যাতে একদম মোদীজিয়ে শুনে পাই যায়, ঠিক আছে? ভারত মাতা কে। हर साल की तरह इस साल भी लियो क्लब ऑफ सिल्चर सेंट्रल की पहल के तहत सिल्चर रामानुज गुप्ता जूनियर कॉलेज में 5वीं कला ड्राइंग प्रतियोगिता आयोजित की गई। इस प्रतियोगिता में कक्षा नर्सरी से कक्षा 10 तक के लगभग 200 विद्यार्थियों ने भाग लिया। इस प्रतियोगिता के विजेताओं को लियो क्लब के आमंत्रित अतिथियों द्वारा पुरस्कृत किया जाएगा। इस अवसर पर सिल्चर लियो क्लब के अध्यक्ष लियो सौम्यजीत धर ने अपनी बात रखी। নমস্কার, আমি লিও সৌম্যজিৎ ধর, প্রেসিডেন্ট অফ লিও ক্লাব সিলচর সেন্ট্রাল। আজকে আমাদের এখানে কি কালাকৃত আর্ট কম্পিটিশন চলছে, এটা আমাদের 5th ইয়ার কালাকৃত আর্ট কম্পিটিশনে। আমরা প্রত্যেকবার কি এই কালাকৃত আর্ট কম্পিটিশনটা এই টাইমে করে থাকি, তো আজকে কি আমরা এবার রামানুজ কলেজে কি এই কম্পিটিশনটা অর্গানাইজ করেছি। আর এবার কমসে কম আমাদের 200+ পার্টিসিপেন্টস, আমরা ইচ গ্রুপ সব গ্রুপ মিলিয়ে আমরা 200+ পার্টিসিপেন্টস আমরা পেয়েছি। পুরস্কার বিকাল হবে আমাদের কি পুরস্কার বিতরণটা বিকেল 3টার থেকে হবে। হ্যাঁ, বিকেল 3টার মধ্যে সবাইকে আমরা কি ইন্ডিভিজুয়ালি ফোন করে কি যারা প্রাইজ পেয়েছে ওদেরকে আমরা ডাকিয়ে আমরা কি পুরস্কার বিতরণ করব। কোনো গেস্ট আছে? গেস্ট আমাদের কি গেস্ট আছেন? হ্যাঁ, আমাদের কি কলেজের কি ডাইরেক্টর যে রুদ্রনারায়ণ গুপ্ত উনি আছেন, তারপরে আমাদের যে প্যারেন্ট ক্লাব প্রেসিডেন্ট ওরা আছে, অলোক মোহন বণিক আঙ্কেল, তিনাথ আঙ্কেল অ্যান্ড আমাদের দেবজিৎ বিশ্বাস ট্রেজারার, সঙ্গে কি আমাদের কি দুজন জাজ আছেন আসাম ইউনিভার্সিটি, গণেশ নন্দী স্যার। হাইলাকান্দি কে রাজেশ্বর গাঁও মে এক যুবক কো সোনে কে আভূষণ কে সাথ গ্রেফতার কিয়া গিয়া। शनिवार को क्राइम कमीशन ने स्थानीय लोगों की मदद से राजेश्वरपुर गांव से सरीमुल हक लश्कर उर्फ खैरुल हक नामक युवक को गिरफ्तार किया। सरीमुल
का घर हैलाकांदी के इटारकांदी ब्लॉक में है। आरोपी के पास से 2 सोने की चेन, 1 सोने का कंगन, 1 चारचूरी, 1 जोड़ी कान की बाली, 1 चांदी की चेन और 1 पंजाबी बटन बरामद किया गया। असम कैंसर केयर फाउंडेशन ने सिलचर में विभिन्न समारोहों के साथ अपना स्थापना दिवस मनाया। शनिवार को सिलचर कैंसर केयर सेंटर में असम कैंसर केयर फाउंडेशन का स्थापना दिवस मनाया गया। समारोह की शुरुआत दीप जलाकर की गई। असम कैंसर केयर फाउंडेशन के उद्घाटन दिवस के अवसर पर सांस्कृतिक कार्यक्रमों के साथ साथ समाज में जागरूकता पैदा करने के लिए ब्रेस्ट कैंसर पर एक नाटक का आयोजन किया गया। वक्ताओं ने बोलते हुए कैंसर रोग जैसे महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा की। इस अवसर पर सिलचर डेवलपमेंट चेयरमैन मंजुलदेव, राहुल बोस, चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर विश्वजीत घोष उपस्थित थे। As a special package, we can announce this and I will request everybody to vote it and publicize this as much as possible. We are having this demography. We are opening a kiosk today, that is on the right side of yours. In that kiosk, we will start this kiosk will be operational for 1 year. And as a special package, this mammography, which is a mainstay of the detection of breast cancer. We will be, this mammography fees for the first, like up to 31st May, it will be totally free. All mammography patients who can come and get. This is an initiative taken by SCCF. I hope this will have a good number of patients. Because as our next speakers, our radiation oncologist chair, Dr. Kulkarni, will be speaking about the breast cancer precautions and all. Basically, it is the detection which really prevents. बराक घाटी के हैलाकांदी जिले के पत्रकार सतानंद भट्टाचार्य को 2024 रिच मीडिया फेलोशिप मिली। चेन्नई स्थित रिसोर्स ग्रुप फॉर एजुकेशन एंड एडवोकेसी फॉर कम्युनिटी हेल्थ देश भर के 16 पत्रकारों को 3 महीने की फेलोशिप की पेशकश कर रहा है। इस वर्ष का विषय गैर संचारी रोग कैंसर है। फेलोशिप के हिस्से के रूप में 16 पत्रकारों ने पहले ही चेन्नई में 2 दिवसीय मीडिया कार्यशाला आयोजित की है, जिसमें चर्चा की गई कि उन्हें कैंसर के बारे में कैसे शोध करना चाहिए और तथ्यात्मक समाचार लिखना चाहिए। डॉक्टर प्रेमेश सीएस, निदेशक टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल मुंबई, और नेशनल कैंसर ग्रिड संयोजक डॉक्टर निकिता मेहरा, डॉक्टर उमर राम, डॉक्टर अनंत वान, निदेशक रिच डॉक्टर रामिया अनंत कृष्णन, तकनीकी सलाहकार रिच डॉक्टर जयलक्ष्मी श्रीधर, कैंसर काउंसलर निर्जा मल्लिक तथा अन्य लोग मौजूद थे। कछार कैंसर हॉस्पिटल एंड रिसर्च सेंटर सिलचर के निदेशक डॉक्टर रवि कन्नन ने फेलोशिप प्राप्त करने पर सतानंद भट्टाचार्य को बधाई दी। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स एसोसिएशन द्वारा सिलचर एसएम देव स्टेडियम में आयोजित 5वें गौरी शंकर राय मेमोरियल प्राइज मनी 3rd डिवीजन क्रिकेट नॉकआउट टूर्नामेंट का फाइनल आज सोनाई क्लब और उदारबंद लायंस के साथ हुआ। सोनाई क्लब ने उदारबंद लायंस को 7 विकेट से हराकर यह मैच जीत लिया। खेल समाप्ति के बाद आमंत्रित अतिथियों ने रनर्स कप एवं चैंपियन कप विजेताओं को पुरस्कृत किया। आज के समाचार में बस इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।